एक लड़की गली से गुजरती है तो मनचला लड़का उसे देखकर कहता है, मेरी पर्दा नसीब पर्दा हटा, मेरी मोहब्बत कबूल कर और जलवा दिखा। वो लड़की उसे नकार कर चली जाती है। वो लड़का फिर आता है, उसे कहता है, हे मेरी पर्दा नसीब पर्दा हटा, मेरी मोहब्बत कबूल कर और जलवा दिखा। वो लड़की फिर बिना कुछ कहे चली जाती है। वो लड़का अगले दिन फिर आता है और उसे कहता है, मेरी पर्दा नसीब पर्दा हटा, मेरी मोहब्बत कबूल कर और जलवा दिखा। वो लड़की फिर उसे नकार कर चली जाती है। वो लड़का तीसरे दिन आता है, उसे कहता है, मेरी पर्दा नसीब पर्दा हटा, मेरी मोहब्बत कबूल कर और जलवा दिखा। अगर तूने जलवा नहीं दिखाया तो मैं मर जाऊँगा, कि अगर तूने जलवा नहीं दिखाया तो मैं मर जाऊँगा। वो लड़की फिर बिना कुछ कहे, बिना कुछ सुने उसे नकार कर चली जाती है। जब लड़का तीसरे दिन उसके पास नहीं पहुँचता है तो वो लड़की गाँव वाले से पूछती है कि मनचला लड़का कहाँ है? तो गाँव वाले उससे कहते हैं, बेटी उसने तो कल खुदकुशी कर ली। तो वो लड़की उसके कब्र पे जाकर उससे कहती है कि हे मेरे गुमनाम आशिक, मैं आई हूँ तेरे मज़ार पर, कि हे मेरे गुमनाम आशिक, मैं आई हूँ तेरे मज़ार पर, ले रुख से नकाब हटा दिया दिल भर